स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पे। देखो इतनी ज़्यादा बारिश हो रही है हिमाचल में। और ये देखो ये वंशिका भी आ गई। हेलो वंशिका। ये हमारे दूसरे वाला रूट है, नीचे वाला। हमारे घर में इस रूट से भी आ सकते हैं, और जो दूसरी मंजिल है उस साइड से रास्ता है, आपको बाद में बताऊँगी गाइस। वंशिका आ गई। ये देखो अद्विका क्या कर रही है, और डैडी देखो अभी बारिश रुकी है। तो दोस्तों देखो आज मैंने ये चुल्ली पे चिक लगाई है। हिमाचल में चुल्ली बोलते हैं। और इस चुल्ली के इतने फ़ायदे होते हैं कि पीछे जो ये बने हुए हैं ना दो, हम इसके ऊपर अगर सब्ज़ी यहाँ बना करके पीछे भी आग जाती है। देखो आपको दिखाई दे रहा होगा ना। आज चुल्ली पे चिक लगाई है ना, इसलिए डैडी बोल रहा है दूसरी चुल्ली पे जलाएंगे आग। ये देखो वंशिका आ गई है खाना खाने के लिए किचन में। ये अक्षु है। खाने में क्या बनाया? मैंने पुलाव बनाया है आज। अब पुलाव के साथ कुछ है नहीं। प्लीज लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि मैंने आपको पीछे भी बताया था मैंने क्या बताया था। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो, थोड़ी सी भी अच्छी लगी, तो इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब शेयर भी कर देना। और शेयर इसलिए करना क्योंकि और लोग भी देखें और मतलब हमारी वीडियो को देखें और सब्सक्राइब करें। आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। लाइक इसलिए करवा रहे हैं कि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी, इसलिए करवा रहे हैं कि वीडियोस लेके आएंगे, वरना तो कहाँ ही लेके आएंगे। अभी समाप्त करें हैं, अगली बार मिलेंगे, तो बाय बाय।